Assalamualaikum everyone. Today for the first time I'm going to tell you about the products that I used before and during bath for azal and ishal. सबसे पहले मैं azal ishal की ऑयलिंग करती हूँ. स्टार्ट से ही रूटीन रही azal ishal की ऑयलिंग करने की. एंड फॉर ऑयलिंग आई यूज़ मामा ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स. इनके ऑयल की फ्रेगरेंस बहुत अच्छी है और कंसिस्टेंसी बहुत सॉफ्ट है. आई मेक श्योर नॉट टू यूज़ एनी केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स ऑन माई बेबीज़ बिकॉज केमिकल प्रोडक्ट्स कैन बी हार्मफुल फॉर आवर बेबीज़. मैं azal ishal की मसाज भी मामा ऑर्गेनिक ऑयल से करती हूँ क्योंकि इनकी प्रोडक्ट्स नेचुरल और डर्माटोलॉजिकल टेस्टेड हैं. शावर में भी मैं मामा ऑर्गेनिक का बॉडी वॉश एंड मामा ऑर्गेनिक का ही शैम्पू यूज़ करती हूँ. इनके प्रोडक्ट्स टीयर फ्री हैं और बहुत अच्छे हैं. मामा ऑर्गेनिक के शैम्पू से azal ishal के बाल बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं और इसके फ्रेग्रेंस मुझे बहुत पसंद है. इस बॉडी वॉश के बबल्स azal ishal को बहुत अच्छे लगते हैं. दे एंजॉय देयर शावर टाइम अ लॉट विद मामा ऑर्गेनिक प्रोडक्ट.